हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं आपको टाइटल का चार्जिंग पिन चार्जिंग जैक लगा के आपको दिखाता हूँ चार्जिंग जैक कैसे लगता है। इसको अच्छे से इधर से निकाल देना है इसका चिमटी की सहायता से। देखिए दोस्तों, वीडियो में लगी हमारे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक कर दीजिएगा। नहीं होता आप चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, लाइक कर दीजिएगा। दोस्तों इसको हम धीरे से ओपन कर लेंगे। इसको ओपन कर रहे हैं। ये आप बताए थे ना आपको वीडियो में, ये है पट्टी। इसको इसे जो है निकालना पड़ता है। ठीक है, ये निकालेंगे फिर फ़ोन ओपन हो गए। दोस्तों ये चिपका हुआ है यहाँ पे, देखिए यहाँ धीरे से एकदम ओपन हो गया। देखिए दोस्तों, इसका चार्जिंग जो है जैक खराब हो गया है। देखिए चार्जिंग जैक खराब हो गया है। मैं आपको दिखाता हूँ कैसे लगेगा। इसका एक पत्ता निकाल लेना है, खाना पत्ता जो है। ये रास्ते से मैं जैक निकाल लिया हूँ। अब चार्जिंग जैक आपको लगा के दिखाता हूँ। देखिए दोस्तों, इसका हम जैक आपको लगा रहा हूँ, देख लीजिए, वीडियो में बने रहिएगा।